स्नो हो रही है ठीक ठाक, और क्लीनिंग भी। स्टॉर्म आया हुआ आज यहाँ पे रात में, बहुत ही। मेरे ख्याल में रात भर ठीक ठाक स्नो होगी, और देखें सुबह क्या सिचुएशन होती है वेदर की। बस अच्छी बात ये कल है संडे, तो काम वाम का इतना जो है ना मसला नहीं होगा, क्योंकि मुझे तो खैर जॉब पे नहीं जाना है। वीक डेज़ के अंदर ज़रा मसला होता है इस तरह का जो वेदर होता है। बाहर काफ़ी वाइट हो रहा है, सर्दी बहुत हो रही है। थैंक यू।